Today we will learn about the different phonic sounds of letter A. तो अब हम A के different sounds सीखेंगे। तो फर्स्ट नंबर पे आता है ए। ए फॉर एप्पल, एरोप्लेन, मैप, बैग। तो आप देखिए इस सब में ए की क्या साउंड आई? ए की। सेकंड नंबर पे आएगा ए। ए फॉर एशिया, अफ्रीका, प्ले, डे। सब क्लियर? अब हम एशिया, ए की साउंड नहीं दे रहे, ए की साउंड आ रही है इसमें, एशिया। ठीक है, ऐसे ही प्ले, डे सब में किसकी साउंड आ रही है? ए। नंबर थ्री पे आएगा ओ। ओ फॉर ऑल, स्मॉल, बॉल, कॉल। अब इस सब में क्या है? ए यूज हुआ है लेकिन साउंड ओ की आ रही है। नंबर 4 पे आएगा अ फॉर अराउंड, अवॉइड, अमेरिका। और समटाइम्स जब हम किसी वर्ड के साथ एक लेटर को यूज करते हैं तब भी उसकी साउंड अ आती है। फॉर एग्जाम्पल अ पेन, अ बुक, अ टेबल। नेक्स्ट साउंड है आ। नंबर 5 आ की साउंड आएगी। फॉर एग्जाम्पल कार, फादर, आर्म, क्लास एंड डेटा। कुछ लोग इसे डाटा प्रोनाउंस करते हैं लेकिन इसकी प्रोनाउंसिएशन जो सही प्रोनाउंसिएशन है वो है डेटा। इसमें ए की साउंड भी आ जाती है, आ की भी। इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स? तो आज हमने ए की साउंड सीखे, डिफरेंट साउंड्स। थैंक यू।